हैं। अफसर ने बरतानवी एजेंसी को बताया कि एयर चीफ को राफेल्स ही चाहिए थे। अंधेरे में 1 घंटे तक जारी रहने वाली इस लड़ाई में तकरीबन 110 तैयारे शामिल थे, जिसे माहिरीन ने हालिया दिहाइयों की सबसे बड़ी फ़िज़ाई जंग करार दिया था। राइटर्स ने मई में अमरीकी हुकाम के हवाले से रिपोर्ट किया था कि J-10C ने कम अज़ कम एक राफेल तैयारा मार गिराया था, जिससे आलमी दिफाई हलकों में हैरत की लहर दौड़ गई थी और मगरबी हथियारों के खिलाफ चीन के इन हथियारों पर सवाल